क्या आपको भी बहुत सारे कन्फ्यूज़न है बेबी बर्पिंग को लेकर कि बेबी को बर्प क्यों कराना चाहिए, किस टाइम कराना चाहिए, दिन में कितनी बार कराना चाहिए? तो ये वीडियो सिर्फ आपके ही लिए है, तो स्टे ट्यून टू माय वीडियो। हेलो, गुड इवनिंग एंड अ ह्यूज वेलकम टू ऑल ऑफ यू एट माय चैनल, स्पेशली न्यू मॉमीज के लिए। आज की मेरी वीडियो है बेबी बर्पिंग को लेकर कि बेबी बर्पिंग क्यों इम्पोर्टेंट है, बेबी बर्पिंग हमें क्यों करानी चाहिए, दिन में कितनी बार करानी चाहिए। कि फर्स्ट क्वेश्चन जो बहुत सारी मॉमीज को कंफ्यूजन रहता है, मुझे भी रहता था पहले, कि बेबी बर्पिंग क्यों कराई जाती है। फर्स्ट क्वेश्चन इज दिस। तो बेबी बर्पिंग इसलिए कराई जाती है क्योंकि जब हम बेबी को फीड कराते तो फीड कराते टाइम एयर बबल्स बेबी के माउथ में एंटर कर जाते हैं और एयर बबल्स को हमें पास कराना ज़रूरी होता है, इसीलिए हम बेबी को बर्प करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है व्हाई बेबी बर्पिंग इज सो इम्पोर्टेंट। इसकी इम्पोर्टेंस क्या है? इसकी इम्पोर्टेंस है भाई, अगर आप बेबी को बर्प नहीं कराते हैं, एयर बबल्स अगर पास नहीं हो पाते हैं तो बेबी को स्टमक में पेन हो सकता है। आपका बेबी बेवजह क्राइंग करेगा, आपको समझ नहीं आएगा कि बेबी क्राई क्यों कर रहा है। वो इसलिए कर रहा होगा क्योंकि उसकी एयर पास नहीं हुई है। सेकेंड थिंग, बेबी अगर एयर पास नहीं होती है तो वो अच्छे से स्लीप भी नहीं ले पाते हैं। थर्ड थिंग है, कौन कौन सी टेक्निक्स हैं जिससे हम बेबी को बर्प करा सकते हैं। तो देयर आर 3 मेन टेक्निक्स जिनके थ्रू हम बेबी को बर्प करा सकते हैं। टेक्निक नंबर 1 क्या है? टेक्निक नंबर 1 में हम क्या करते हैं, बेबी को अपने शोल्डर पर होल्ड करते हैं इस तरीके से और बेबी को टैप टैप करके क्या करते हैं, बर्प कराते हैं। थोड़ा सा बेबी की कमर को हम रब करते हैं, फिर इसको पैट करते हैं और इस तरीके से एयर पास हो जाती है। आपको एक साउंड सुनाई देती है हल्की सी कि बेबी की गैस पास हो गई है। सेकंड टेक्निक है, आप बेबी को अपनी लैप पे होल्ड करोगे एंड एक हाथ से बेबी के फेस को एंड उसकी नेक को सहारा दोगे एंड सेकंड पीछे से उसकी कमर पर आप पैट करके बेबी की गैस को पास करा सकते हो। थर्ड टेक्निक का यूज़ हम जब कर सकते हैं जब बेबी की थोड़ी सी जो नेक है वो बेबी अपनी नेक पर कंट्रोल करना स्टार्ट कर दे। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, बेबी को शोल्डर पर लेके आप बर्प वाइल वॉकिंग यू कैन बर्प योर बेबी। आप चलते चलते बेबी को पैट कर सकते हो, जिससे बेबी आपके इन्वायरमेंट में भी अपनी नज़रें घुमाता रहेगा और उसकी बर्पिंग भी हो जाएगी। सो ये थी मेरी आज की वीडियो बेबी बर्पिंग को लेकर। होप सो आपके सारे डाउट आज की वीडियो में क्लियर हो गए होंगे। मुझे भी पहले ऐसे ही डाउट से, मैंने अपने एक्सपीरियंस से ये चीज़ें लर्न की है। सो आगे किसी मॉमी को ये प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े तो इसीलिए इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ज़्यादा से ज़्यादा न्यू मॉमीज तक। एंड अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। सो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।